हेलो दोस्तों, सुबह सुबह का गुड मॉर्निंग दोस्तों। आप लोग कैसे, उम्मीद करते होंगे अच्छे होंगे। इधर देखिए मेरा मसाला भुना रहा है। देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में, कितना प्यारा लग रहा है। देखिए इसको थोड़ा चला देते हैं। देखिए आप लोग, देखिए इसमें ये गोश्त पड़ेगा। देखिए आलू गोश्त है, इसमें पड़ा है। देखिए इसमें गोश्त उबाल के रखे हुए हैं, आलू और गोश्त दोनों। जब इसमें डालेंगे आप लोग को दिखाएंगे कि पकने के बाद कैसा हो जाता है। ठीक है दोस्तों। देखिए दोस्तों, इधर मेरा गोश्त इसमें डला चुका है। इस तरह भी भुनाएगा, इसमें इसको भूजेंगे इसी तरह भी। अब ये पकेगा अभी धीरे धीरे, फिर उसके बाद इसमें सालन लगाएंगे। उसके बाद आप लोग को दिखाएंगे कि पकने के बाद किस तरह होता है। ये कितना लाजवाब लग रहा है, देखिए आप। ठीक है दोस्तों, सालन लगाने के बाद दिखा। देखिए दोस्तों, पकने के बाद इस तरह हो गया है मेरा खाना। कैसा लग रहा है आप लोग कमेंट में बताइएगा। किसको किसको खाना है इतना करारा करारा, आप लोग बताइएगा ज़रूर कमेंट करके। बताइए कितना अच्छा लग रहा है, कितना अच्छा दिख रहा है, प्यारा प्यारा। ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में।